फ्रेंड्स ये है वीडियो भी एक्स्ट्रा प्लस। फ्रेंड्स इसमें एक प्रॉब्लम है, अगर हम इसको मिट्टी में चलाते हैं या फिर गड्ढे वाली रोड में चलाते हैं, इसमें इसमें इसके सस्पेंशन बहुत आवाज़ करते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आवाज़ करती है। फ्रेंड्स ऐसी आवाज़ करती है कुछ भी। अगर इसका कोई सॉल्यूशन हो तो आप कमेंट में बताइए।